इस औरत के पास रहने के लिए यही जर्जर झोपड़ी होती है। औरत उसे सुंदर घर बनाने की सोचती है और बहुत मेहनत करने के बाद सुंदर घर बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन तभी बहुत तेज बारिश होने लगती है। उसी समय यह कुत्ता तेजी से दौड़ते हुए आता है और औरत को कुछ बताने लगता है। औरत तुरंत समझ जाती है कि माँ कोबरा खतरे में है। औरत बारिश में दौड़ते हुए आती है और देखती है कि माँ कोबरा अपने बच्चे के साथ बारिश में भीग रही होती है। तभी औरत दोनों को अपने घर लाती है और बच्चे को दूध पिलाती है। लेकिन फिर बेबी कोबरा रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।